45 मिनिट बादल फटा वर्षा भासीगला घरद्वार बड़ बड़ बिल्डिंग एनएच रे धसिला पहाड़ यातायात बाधाप्राप्त। पैंचाश मिनिट रे सबु छारखार गला हठात आसिला सबु धोई नहीं गला आउ ये ता परर चित्र जुआड़े आखि बुलाइबे सबु किछि छारखार केउंठी घरगुड़िक माटी तले पोती हो जाइछि तो केउंठी दामी दामी कार स्कूटी धसई हो पड़ी। अरुणाचल प्रदेश रे बादल फटा वर्षा परे ए स्थिति एमिति वर्षा आगरो किए केबे देखि नथिबे पुणी वर्षा परे दाउ साजिछि भूस्खलन 10 रु 12 स्थान रे भूस्खलन रास्ता धोई नहीं फल जोगाजोग भी विच्छिन्न हो जाइछि। बारिश बहुत जोर आज तक ऐसा बारिश नहीं देखा हम लोग। नहीं हम तो 84 से अरुणाचल में है 84 से अभी तक ऐसा बारिश नहीं देखा। अरे ऐसा लैंडस्लाइड नहीं देखा हम। सुबह के टाइम में सुबह था किसी को पता ही नहीं कि बारिश है। हम लोग को ये जो मकान मालिक है मिट्टी मालिक है फोन कर रहा है कि ऐसा ऐसा हो गया सुबह है तो उसका भी एक गाड़ी लेके चला गया। भोरु भोरु प्रकृति तांडव रचिथिबा बेले वर्षारे भासी जाइछि घरठू आरंभ करी गाड़ी मोटर एमिति कि अधारू अधा लोक सोइथिबा बेले घर द्वार भासी जाइछि। तलिया अंचल रे थिबा बस्तीगुड़िकर चिन्ह वर्ण नाही। बादल फटा वर्षा परे धीरे धीरे गोटे गोटे पहाड़ धसिबाकु लागिला आउ ये ता परर दृश्य तास घर भली भुसुड़ी गला बड़ बड़ बिल्डिंग एमिति कि केते परिवार भी भयंकर बन्या रे भासी जाइछि। जदि पुणी वर्षा कि पवनर बेग बढ़े तेबे आउ किछि रहिबनी। दिन गड़िबा सह डरी डरी बंचुछंती एठाकार लोके। बहुत ही मतलब घटना तो बहुत ही पानी तो भयानक यहाँ दिया हुआ है ना तो इसके लिए आदमी तो अभी भी अंदर में दिल दिमाग में मतलब सदमा होके बैठेगा डर बैठेगा पैदा करके बैठेगा तो उसके लिए मतलब उस माहौल को मतलब आदमी लोग तो फर्स्ट टाइम देखा है ना ये भयानक हादसा को। अब ये दृश्य सब छाती थराई देउछि उपुड़ी पड़ी विराट बड़ बड़ गछ शह शह घरद्वार माटी मिशिछि पड़ी तो केवल भंगा आसबाब जिनिस उद्धार कार्य जोरसोर चली एबे सुधा 4 जण निखोज अछंती कहार बैग मिलुछि तो कहार एटीएम कार्ड उद्धारकारी कौन कहते सुनंतु। अर्ली मॉर्निंग का 23-24 का अर्ली मॉर्निंग जो 2-3 बजे का हैवी रेनफॉल का वजह से तो ये होज ब्लॉक पॉइंट ये रेगुलर ब्लॉक पॉइंट होता है काफ़ी ऊपर से माटी गिरता है तो जिसका कारण हैवी रेनफॉल का वजह से यह रास्ता पूरा कटअप हो गया था। ये रास्ता जो है 6-7 डिस्ट्रिक्ट का इसका असर पड़ता है। अरुणाचल प्रदेश रे लगातार वर्षा जोगु लोयर सुबानसिरी और केई पान्योर जिले में अचानक बन्या और भूस्खलन होता तलिया अंचल क्षतिग्रस्त होता बेले अनेक घरबाड़ी क्षतिग्रस्त होइछि। याजली सर्कल अधीन पूसा निकटस्थ निपको प्रोजेक्ट कॉलोनी रे अचानक बन्या आसिबारु 4 रु ऊर्ध्व निखोज हो जाइछन्ति। 50 रु ऊर्ध्व घरगुड़िक माटी मिशि जाइछि। 130 रु ऊर्ध्व परिवार क्षतिग्रस्त हो पड़िछन्ति। जातीय राजपथ में भूस्खलन हेबारु जानवाहन चलाचल बाधाप्राप्त होइछि। सेपटे प्रबल वर्षा जोगु पड़ोशी आसाम रे किछि जिला को हाई अलर्ट जारी करा जाइछि। स्थिति सुधारिबाकू उद्धार कार्य चलिथिबा बेले एथिरे मध्य बाधा सृष्टि होछि। मोबाइल नेटवर्क आसुनथिबारु उद्धार कार्य रे बाधा हेउछि कारण घटनास्थल अधिकारी पाखकू सूचना पहुंचाइबारे विलंब हेउछि। तेबे प्रकृतिर ए विभीषिका समस्तंकु थरहर करि दैछि। निज घर भी खोजी पाउनाहांती लोके। खाली गोटे स्थान नुहे चलित वर्ष आरंभ ही भूकंप भूस्खलन बादल फटा वर्षा काल बैशाखी भली घटना सामना को आसुछि जेमिति लागुछि पृथ्वी को माड़ी आसुछि महाविपद। ब्यूरो रिपोर्ट अर्गस डिजिटल।